नमस्कार आज मैं आपके समक्ष स्वर अचित कविता जिसका शिर्षक है मात्रुत्व लेकर प्रस्तुत हुई हूँ अगर आपको मेरी कविता अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो लिजिए प्रस्तुते कविता मात्रुत्व मेरे जीवन का वह सुखत शण मेरे जीवन का वह सुखत शण जब मेरे घर मेरी लाडली बेटी आए लगा चहू और से आवाज आएगी बधाई हो बधाई पर यह क्या कर्ण बेदी शब्द सुनाई दिये बिटिया आए और यह बिटिया तो आज से ही हो गई पनाई मैंने कहा नहीं आज मेरे मात्रुत्व की हो गई भरपाई माना की बेटा कुल की आनहेशान है पर बेटी तो माता पिता का आत्म सम्मान है जब मन हुआ उद्विग्न निरस्ता है आई अरे बेटी ने ही इसने हो ममता की परिभाशा है बतलाई लगा मेरे मात्रुत्व की हो गई भरपाई अख़बार में पढ़ा कि संपत्ति के लिए कुल दिपक ने पिता से की हाता पाई कुछ अनुबन हुई वो पिता की जान पर बनाई उधर बिटिया ने चातुरिता से सब की कड़वाहट मिटाई इधर लगा मेरे मात्रुत्व की हो गई भरपाई कब तक बेटी अकुलाएगी सकुचाएगी कब वह अक्त्या चारों से मुक्ति पाईगी कब पराई है के तानों से बच पाईगी अरे बेटी नहीं प्रकरता की चेतना है जगाई देखो मेरे मात्रुत्व की हो गई भरपाई एक्किस्वी सदी में समाज पर कैसी ये नोबत आई बिगर्टे लिंगानू पास से बड़ी ही आफत आई बेटे बेटी की भेद की बात क्यों दिल और दिमाग पर चाई अरे बेटी से ही घर-घर में रोनक है आई देखो मेरे मात्रुत्व की हो गई भरपाई बेटी तो हर एक परिवार का ताज है बेटी है तभी तो हम और आप आज है बेटी इस सुष्टी की धुरी है बिन बेटी यह सुष्टी अधुरी है अरे आज बेटियों ने आसमा पर भी अपनी डंका है बजाई देखो मेरे मात्रुत्व की हो गई भरपाई देखो मेरे मात्रुत्व की हो गई भरपाई नमस्कार